हेलो आदरणीय मेरे दोस्तों, साथियों, प्रियजनों, आप सभी को अस्सलाम वालेकुम, आदाब, नमस्कार। आज हम बताने जा रहे हैं एंटी कोल्ड सिरप के बारे में। इसका इस्तेमाल जो है, जो अभी का जो सीजन चल रहा है, जो शरीर पर बच्चों को जो है बैड इफेक्ट डाल रहा है, बुरा असर डाल रहा है, जैसे कि सर्दी हो गया, खांसी हो गया, हल्का हल्का फीवर हो गया, उससे निजात दिलाने के लिए, उसको दूर करने के लिए ये दवा का इस्तेमाल किया जाता है। ये खास तौर से बच्चों के लिए है। इसके इस्तेमाल से जो है बच्चों में जो होने वाली वायरली प्रॉब्लम है, मौसमी सीजनली जो बुरा असर है जो शरीर पर अटैक करता है, उसको दूर करता है। दूर करके आपके बच्चों में होने वाली जो परेशानियां हैं, जैसे सर्दी, खांसी, जुकाम, नज़ला, नाक का जाम हो जाना, हल्का हल्का फीवर हो जाना, उस सभी परेशानियों को ये दवा दूर करता है। आप जो स्क्रीन पे देख रहे हैं यही दवा है। इसका नाम है नोजेटिना डीएस। नोजेटिना डीएस है ये। इसके इस्तेमाल से आपका बच्चा जो है वायरली प्रॉब्लम से जो पीड़ित है, उसमें तुरंत ये आराम देता है, राहत देता है। राहत दे करके आपको बच्चों को जो है स्वस्थ निरोग बनाता है। ये अभी के सीजन के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण दवा है ये। इसका इस्तेमाल जो है, जो परेशानी बता है करना है, लेकिन इसका इस्तेमाल से पहले जो है आप अच्छे केमिस्ट या डॉक्टर से मिल करके ही इसका इस्तेमाल करेंगे तो ज़्यादा बेटर होगा। क्योंकि केमिस्ट्री जानता है या डॉक्टर ही जानता है कि इसका इस दवा का इस्तेमाल कहाँ पर है और कैसे करना है, कब करना है। आप जो हमारा वीडियो देख रहे हैं, लास्ट तक मेरे वीडियो को देखें। और मैं आपसे विनती करके कहना चाहूँगा कि अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगता है तो शेयर जरूर कर दें, कमेंट करके बताएं हमको, और लाइक भी कर दें। और पार्टिकुलर जो है आप मेरे चैनल को, जो सुकून ऑफ वर्ल्ड के नाम से है, आप जो है यूट्यूब पर सब्सक्राइब कर दीजिए, फेसबुक पर फॉलो कर दीजिए, और आप हमें जो है अपने प्यार से जो है नवाजिए। बस यही मेरा आपसे आग्रह है। आप सभी से विदा लेना चाहता हूँ। धन्यवाद। आपका दिन सुखमय हो, मंगलमय हो।